सेलिब्रेट कर रहे हैं एवरीडे शेफ्स। मैं बात कर रही हूँ लवली मदर्स की जो सुबह उठ के बड़े प्यार से अपने बच्चों का डब्बा बनाते हैं। वेल वेलकम टू टिफिन डिलाइट्स। इस वक्त मैं हूँ एट अर्बन बिस्ट्रो एट दुबई मीडिया सिटी और मेरे साथ है शेफ सिनू हु हैज बीन काइंड इनफ टू शो अस सम डिलीशियस रेसिपीज फॉर द डब्बा। शेफ वेलकम टू जी कनेक्ट। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। आप प्लेजर। तो शेफ बताइए आज हम क्या बना रहे हैं? आज हम बनाएंगे अवोकाडो ऑन टोस्ट। ओके साउंड्स गुड। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा ब्रेड टोस्ट। ओके तो इसके लिए मैं अभी यहाँ यूज कर रहा हूँ मल्टीग्रेन ब्रेड। आप रेगुलर स्लाइस ब्रेड यूज कर सकते हैं, आप ब्राउन ब्रेड यूज कर सकते हैं। अब क्या होता है बच्चों के लिए कभी कोई मल्टीग्रेन टोस्ट देते हैं, दे डोंट लाइक द टेस्ट, सो दे नॉर्मली प्रेफर दैट स्वीटर वर्जन ऑफ द ब्रेड, सो यू कैन यूज दैट आल्सो। ओके ओके कैन हैव द टोस्ट। सो आई हैव गॉट द टोस्ट रेडी। ओके नाउ वी स्टार्ट बाय पुटिंग अ स्मॉल व्हाट यू कॉल स्प्रेड on the bread. And I'm going to make the spread with some cream cheese, of course. Okay. So, coming your way is cooked cream cheese. Cooked cream cheese. Just take one spoon of it. Okay, just one spoon. A little, again, a little bit of salt. Mm-hmm. Anything else? A little bit of lemon. Lemon. So now we just apply this on top of the bread. It helps to keep the bread moist. Of course, taste तो definitely होता है. और दूसरा क्या है, जैसे आप टोस्ट करते हैं ब्रेड वो थोड़ा सा ड्राई हो जाता है. Right, तो अब ये आपने जो ऊपर जो क्रीम चीज लगाया है वो पूरा दिन उसको जो है मॉइस्ट रखेगा और of course, उसका फ्लेवर लूज होने नहीं देगा. So the best way to check if an avocado is done and ripe is just by pressing a little, and agar you can feel your fingers indenting on the skin, that means the avocado is done, right? Yes. Perfect. It should not be very soft also. Yeah, not very squishy, but in between. Yes. The most squishiest ones you can use for the guacamole dips. Yes, right? Absolutely. So क्या करते हैं, या तो आप स्पून से इसको क्रश कर लीजिए या आप इसको हल्का सा just finely chop the avocado. Yes, yeah. So the avocados are done. Okay, now the avocado is roughly chopped. We add a little bit of lemon juice in it. Right. Lemon juice डालने से क्या होता है कि उसका oxidation नहीं होता है और discoloration नहीं होता है. Right, right. नहीं तो ये बहुत जल्दी काला हो जाता है. Right. ये इसका इतना खूबसूरत green color है. और by the time it reaches the school, yes, it'll become black and that's true. That's a very good tip. Okay, done. And put a little bit of salt. Okay. Mix it. Make it a little more healthier. I've got some boiled eggs here. Oh, okay. That also, either you can slice it or you can again chop it the way you want. I prefer to be chopped. Easier to spread on the bread. Yes. को भी आप मिला दें avocado के साथ। This is really a very healthy dish actually. Yes. This avocado neck के मिक्सचर को हम इसको ये जो टोस्ट पे जो क्रीम चीज लगा के रखा हुआ था उसके ऊपर हम जो हमने जो क्रीम लगाया हुआ है इसके ऊपर right. हम जो इसका मिक्सचर को right. लगा देते हैं एक स्लाइस बिना टोस्ट के भी लगा देते बनाते हैं okay. so that, you know, it's enough for the different. Yes. So there are the, these are the two versions basically. Right. One we have toasted, one we have not toasted. So if you are in a hurry, toast करने के लिए time नहीं है, you can also make it like that. Toasting पे याद रखिए कि मतलब toasting बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए से क्या होता है कि ब्रेड जो है इवन आफ्टर स्टिल रिमेंस सॉफ्ट बट वो काफी चूई होने के चांसेस रहते हैं तो आप उसको स्लाइटली टोस्ट कीजिए क्योंकि बच्चा खाता है यू नो राइट राइट सो इजीयर फॉर देम टू ईट उस हिसाब से टोस्ट करें एब्सोल्युटली ओके सो वी हैव टू ब्रेड्स रेडी यस नाउ द मेन डिश इज रेडी सो आवर टू टोस्ट्स आर रेडी यस व्हाट नेक्स्ट
of course, the second part of the show. The most exciting side dish part. Absolutely, the side dish we'll make a small, tiny, beautiful skewer. Okay, with hook halloumi cheese and cherry tomato. Perfect, sounds very appetizing. So I'm going to get you halloumi cheese. The skewers are here. Absolutely. So now, halloumi cheese normally क्या होता है कि crumbly होता है by nature, तो उस चीज को avoid करने के लिए आप pan में हल्का सा उसको fry कर ले या हल्का गरम कर ले oven में, तो हल्का soften हो जाता है, बहुत ज़्यादा नहीं, yes, because अगर आप बहुत ज़्यादा भी गरम कर लें तो there are chances that it become over crumbly as well. Right, right. जैसे आप घर पे पनीर बनाते हैं, पनीर थोड़ा हल्का सा आप soft कर लेते हैं, it's very easy to cut. गरम पानी में डालते हैं तो आपने feel क्या होगा? All the cheeses are very same in that, yes. Nature. Absolutely. So we use some cherry tomatoes. Now, like I said, we'll make skewers. ये हो गया skewer. Perfect. अब इसको हम as it is भी serve कर सकते हैं. या आपके पास कोई dressing है, आप normal lemon juice डालें, थोड़ा salt डालें. You can still have it. Right. But अब मैं इसको हल्का सा पैन फ्राई करूंगा टू जस्ट ऐड ऑन द फ्लेवर अ लिटिल बिट और लुक भी थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है. आई ऐड लिटिल बिट ऑफ ऑलिव ऑयल. ओके, इसको हम हल्का सा मैरिनेट कर लेते हैं, वेरी लिटिल. एज यू नो जो हलूमी जो है वो बाय नेचर सॉल्टी होता है, तो बहुत ज़्यादा नमक न डालें. पेपर मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि बच्चे ज़्यादा प्रेफर नहीं करते हैं. तो जैसे हम अपने लिए घर पे अगर नॉर्मल बनाते हैं तो डेफिनेटली यू कैन ऐड सम पेपर, यू कैन ऐड सम लेमन जूस, यू कैन ऐड इवन सम ड्रेसिंग व्हाट यू हैव, यू कैन ऐड सम विनेगर ड्रेसिंग. ऑफ कोर्स वैरायटीज आर अ लॉट. सो वी हैव ऑलरेडी एडेड अ लिटिल ऑलिव ऑयल इनटू द पैन. यस, नाउ द पैन इज ऑलरेडी हॉट. ओके, अब इस स्किवर्स को हम रिप्लेस कर देते हैं. हल्का कुक होगा तो टेस्ट फ्लेवर भी इसका एनहांस हो जाएगा. डेफिनेटली इसका टेस्ट भी अच्छा होगा, इसका लुक भी अच्छा होगा. अब इसे जैसे कलर हो रहा है देखिए. राइट, जस्ट टर्न इट अराउंड, कुक इट ऑन ऑल साइड. सो जब तक ये कलर होता है यू कैन जस्ट गिव मी द डब्बा. ओके, वी कैन स्टार्ट डूइंग द ओके, इट्स डब्बा टाइम. कर लेते हैं. Two toasts are actually a perfect idea. Yes. And I like the idea of these long toasts. It's fitting very well. Absolutely. और इसमें थोड़ा सा color भी add करेगा और taste भी add करेगा. ये आपका skewer. Ah, lovely. Looks so good. Wow. The dabba is ready. Well, this looks amazing. Moms, you have to see this. If this is the dabba that your kids are taking, then we can guarantee that the tiffins will come back empty, their tummies fuller and faces happier. Chef, thank you so much for showing us this amazing recipe. Thank you so much.